सरकार आलम ने फरमाया जिसका मजमून है कि और दिनों का दुरूद फरिश्ते मुझ तक पहुंचाते हैं जुमे के दिन पढ़ा जाने वाला दुरूद बद नफसे नफीस में खुद समात करता हूँ हम दुरूद पढ़ें और आका समात बास फरमाएं तो जुमे का दिन दूसरे लफ्जों में डायरेक्ट डायलिंग का दिन है तो इस दिन ज्यादा दरूद पाक पढ़ने हैं इस दिन ज्यादा प्यारे आका का जिक्र करना है और भी नकियां ज्यादा कीजिए जुम्मे के दिन मुफ्ती अहमद यार खानी फिर रहमत ला फरमाते हैं चूंकि जुम्मे का दिन ये अल्लाह करीम के तरफ से हमारे लिए बहुत बड़ी नहमत है फजीलत वाला दिन है तो जुमा के दिन जो नेकी की जाए उसका सवाब सत्तर गुना दिया जाता है मल्टीप्लाई बाई सेवेंटी हो जाता है लेकिन एक और बड़ी कॉन्शियस वाली बात समझने वाली बात है कि जुमा के दिन का चूंकि मर्तबा ज्यादा है तो इस दिन अगर कोई गुनाह करे तो उस गुनाह को भी मल्टीप्लाई बाय सेवेंटी यानी सत्तर गुना कर दिया जाता है तो जुमा के दिन तलाश कर करके नीकियां करनी है गुनाह बिल्कुल नहीं करने हैं अल्लाह मुझे और आपको जुमा के दिन की बरकतें लूटने की तोफीक ता फरमाए मोहब्बत के साथ बाज बा बुलंदुदे पाक पढ़ने सलू अल हबीब सला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज चूंकि एक वालदा के ईसाले सवाब के लिए हम जमा हुए हैं और माँ की अहमियत क्या है माँ का मकाम क्या है ये सच्ची बात है कि लफ्जों में बयान नहीं हो सकता दुनिया में जो सबसे ज्यादा हमसे प्यार करने वाली हस्ती है सबसे ज्यादा हमारे लिए सेक्रीफाइस कुर्बानी देने वाली अगर कोई हस्ती है तो वो हमारी वालदा है माँ का हक कैसा है इसको बयान करने के लिए नबी पाक सात की पाक की से पाक समझिए प्यारे अकाल सातुस्म की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ और अर्ज करता हुजूर हदीस का खुलासा है कि मेरे सबसे ज्यादा अच्छे बर्ताव और उसने अखलाक का हकदार कौन है नबी पाक अली सात उसम ने फरमाया तेरी माँ का हजूर उसके बाद फरमाया तेरी माँ जूर उसके बाद फरमाया तेरी माँ का हजूर उसके बाद कहा तेरा वालिद अच्छा अब नबी पाक अली वो सलाम की जबान से जो निकलता था हर लफ्स बा का है याद रखिएगा हमारी तरह नहीं कि जो मुंह में आया कह दिया कभी फजूल बातें भी हो गई नहीं सरकार तो आलमली सलात सलाम वो अजीम हस्ती है कि जिनके बारे में ये कहा जाता है कि उनकी जबान तर्जुमान से जो निकला वो बाग कमाल निकला बल्कि रब की अता से और रब अजल की तरफ से जो अता किया गया वो निकला क्या खूबसूरत बात आला फरमाते हैं ना वो दहन जिसकी हर बात वही खुदा हर बात वो दहन जिसकी हर बात वही खुदा चश्मा इलमो पे लाखों सलाम वो जबान जिसको सब कुन की कुंजी कहें उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम फिर तो उलमा कहते हैं नबी पाक ने तीन बार माँ के बारे में फरमाया एक बार वालिद के बारे में फरमाया ऐसे ही नहीं फरमाया इसके पीछे भी बड़ी हिकमतें हैं इसकी बड़ी खूबसूरत शरा लिखी उलमा ने उलमा फरमाते तीन बार माँ का जिक्र इसलिए हुआ कि मां बच्चे पर तीन एहसान करती है और वालिद बच्चे पर एक एहसान करता है इसलिए एक एक बार कहा गया अब वो सुनिए क्या है बड़े एहसान वैसे तो दिन रात वो एहसान कर रहे होते हैं नंबर एक मां अपने पेट में नौ महीने उस बच्चे को पालती है दूसरा कि जब विलादत का वक्त आता है माँ वो तकलीफ उठाती है और मौत के मुंह के करीब से होकर वापस आती है और बात तब सुनते हैं कि विलादत के दौरान मां का इंतकाल हो गया ये बच्चा पैदा करते वक्त जो तकलीफ वालदा उठाती है वो कोई और बयान भी नहीं कर सकता और तीसरा एहसान वो सारी जिंदगी जो परवरिश करती है वालिद उन तीनों में से एक काम जो हमारी परवरिश वाला मामला है यकीनन बहुत बड़ा एहसान है लेकिन माँ का मर्तबा नबी पाक ने तीन बार फरमाया अच्छा लेकिन यहां एक और बड़ी खूबसूरत बात है अगर आम आदमी यह हदीस पढ़े और वो अपने ही जहन से फैसला कर ले कि भाई इसका मतलब तो माँ ही का मरतबा है अपने माँ की खिदमत ही करनी है वाल साहब की तो बारी बाद में आएगी नहीं हदीसों और कुरान की आयतों को पढ़ने और समझने के लिए की हाजत है क्या खूबसूरत ने इस हदीस के बाद इसकी तदवीक करके फरमाई कैटेगराइज किया कि बंदा खिदमत माँ की ज्यादा करेगा और ताजीम वालद की ज्यादा करेगा क्योंकि वाल हमारी वालदा का भी तो शोहर है ना सरताज है तो अब वालिद का इकराम वालिद की इज्जत ज्यादा करनी होगी और वालदा की खिदमत ज्यादा करनी होगी ताकि ये जो बैलेंस है ये बरकरार रहे और हमसे कोई बेअदबी ना हो जाए ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों अब आइए मैं आपको कुछ बुजुर्गों के वाकयात सुनाता हूं माँ के साथ वाल के साथ उनका बर्ताव कैसा था और सुबह अल्लाह जब माँ की दुआ बड़ी सूरत कौन सी है पाक की सबसे बड़ी सूरत सूरह बकरा है अल्लाह अकबर और आप जरा गौर कीजिए कि बकरा बकरा में क्या है बकरा कहते है कहते हैं गाय को ठीक है ना अब गाय की सूरत है गाय वाली सूरत में जिक्र क्या हो रहा है एक माँ का जिक्र हो रहा है एक बच्चे का जिक्र हो रहा है जो अपनी माँ के साथ अच्छा बर्ताव कर रहा है जो अपनी माँ के साथ जनाब अच्छे तरीके से पेश आ रहा है उसने शुरू कर रहा अल्लाह करीम ने उस बच्चे को फिर कैसी कैसी बरकतों से नवाजा इसका मतलब कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत पैगाम क्या दे रही है मां के साथ अच्छा सलूक करना के साथ अच्छा सलूक करना और वाल को भी सिखाया जा रहा है तफसील है उस तफसी में कि एक वालिद था नेक था परहेजगार था हलाल रोजी का थोड़ा सा माल छोड़कर गया अल्लाह ने उस हलाल में ऐसी बरकत डाल दी कि उसके बच्चे को जमाने का अरबोपति बना दिया तो यहां यह भी सीखने को सूरह बकरा से मिलता है कि जनाब जो कहते हैं ना बच्चों के लिए कमा रहा हूं बच्चों के लिए जमा कर रहा हूं वो हराम भी जमा कर रहे होते हैं कभी भी ये ना सोचे थोड़ा छोड़ कर जाएंगे ना और अगर हलाल छोड़कर जाएंगे अल्लाह को राजी करके दुनिया से जाएंगे अल्लाह हमारी औलाद में इंशाला बरकत डाल देगा वो थोड़ा भी ज्यादा हो जाएगा हमने देखा लोग अरबों रुपए छोड़ के जाते हैं मगर औलाद की तरबियत करके नहीं जाते खुद भी हराम कमाते हैं। और औलाद अशिया करती है माँ बाप कबड़ में और औलाद उन पैसों का उन जायदादों का वो बेड़ा गरक करते हैं कि हमने अरबोंपति लोगों के बच्चों को जनाब थोड़े अरसे बाद कल होते और तबाहो बर्बाद और बैंक करप्ट होते देखा तो फर्क है ना बेसिकली हमारा बेहतरीन सरमाया ये है अपनी औलाद की अच्छी तरबियत करके जाए तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों आज हम बात कर रहे हैं मां के ऊपर अल्लाह अकबर मां का माँ कैसी अजीम हस्ती है कि जिसका जिक्र करें तो आंखें नम हो जाती हैं माँ के खूने जिगर से औलाद का वजूद बनता है माँ कई साल तक अपनी औलाद को थपकियां देकर सुलाती है माँ बीमार औलाद को देखकर तड़प उठती है आंसू बहाती है सर्दी की रातें हो माँ सारी रात जाकर उसके लिए गुजारती है सारी रात जाकर गुजारती है बीमार औलाद के लिए अस्पतालों के चक्कर लगाना गवारा करती है मां औलाद के लिए सायादार दरख की तरह होती है मां खुद बर्दाश्त करती है अपनी औलाद को पंखा चलती है माँ औलाद को छाव में बैठा खुद धूप में बैठ जाती है औलाद के नाज नखरे उठाती है कर्ज लेकर भी औका औलाद की फरमाइशों को पूरा करती है अरे के का यानी औलाद के वालिद का इंतकाल हो जाए तो बच्चों को दर बदर भटकने नहीं देती बाजात माँ अपनी सारी जिंदगी अपनी औलाद के लिए लगा देती है हो सकता है यहां भी ऐसे कुछ लोग मौजूद हो हमने भी देखा है जो बताते हैं कि का तो जवानी में इंतकाल हो गया अब माँ थी जिसने हमने पाल पोस कर बड़ा किया दिन रात एक किया और आज हमें इस मकाम तक हिस्से हिस्से जुमले से वो बात याद आ गई कि दो दोस्त आपस में बात कर रहे थे एक दोस्त कहता है, कि तुम्हारी फेवरेट कौन सी है? उसने कहा मुझे ये ये खाने बड़े पसंद है उसने पूछा तुम्हारी पसंदीदा डिश कौन सी है का मैं तो ये ये खाने पसंद करता हूं अब उसी दोस्त ने सवाल किया तुम्हारी वालदा की पसंदीदा डिश कौन सी है काफी देर तक सोचता रहा कि मां को क्या पसंद है सोचते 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 कहता है मेरी मां को तो मेरा बचा हुआ खाना पसंद है ठंडा खाना और ठंडी रोटी पसंद है कहता है, ये कैसी बात कर रहे हो कहता मैंने तो हर वक्त पे एक ही चीज देखी बेटा खा लो बच जाएगा तो मैं खा लूंगी मेरा बेटा तेरे लिए मैंने यह बनाया मैंने कभी सुना ही नहीं कि मेरी माँ ने यह कहा हो कि आज मैंने अपनी पसंद का खाना बनाया कभी कहती बहन की पसंद का बनाया कभी कहती तुम्हारी पसंद का बनाया कभी कहती तुम्हारे मालिक की पसंद का खाना बनाया और हमने ये देखा जब हम खाना खा के खड़े हो जाते बर्तन भी उसी ने उठाने होते और हमारे बचे हुए निवाले खाने होते अल्लाह अकबर मैं आप सबसे पूछता हूँ शायद हमें भी नहीं पता होगा कि हमारी वालदा की पसंदीदा डिश क्या है अरे हमने कभी पूछा भी नहीं क्या वो खातून क्या उस औरत के दिल में दिल सीने में दिल नहीं था हालांकि उसको भी कुछ पसंद होता अगर जिनकी मां हयात है मैं आज उनको मशवरा देता हूं कि अपने वालदेन की पसंद मालूम करो तो हमें हमारी पसंद के निवाले बचपन में उन्होंने हमें खिलाए हैं अपने दिमाग डाल के हमें खिलाए हैं हमने तो बचपन में ऐसे ऐसे नाज और ऐसे ऐसे लाद उठाए हैं आज शर्म आती है कि तो सुबह उठकर स्कूल जाना होता था मदरसे जाना होता था और मां कभी नाश्ता बनाती हम कहते मैंने ये वाला अंडा नहीं खाना है मैंने वो वाला अंडा खाना है आज रोटी नहीं खानी आज पराठा खाना है आज ये वाली चाय पीनी है आज मैंने ये खाना है हम जिदे करते रहे माँ बिचारी दोबारा बना के लाती रही अरे माँ थी या होटल वाली थी हमारे पूरे किए मगर मेरे बच्चों अब तुम्हारी बूढ़ी हो गई अब तुम्हारी वाले तुम्हारे साथ हैं अब मजा यह है आप उनसे पूछो आपका पसंद का खाना क्या है आप कौन सा फ्रूट पसंद करते हैं आप कौन सी चीज पसंद करते हैं अल्लाह तोफीक दे तो अब अपने माँ बाप को वो चीजें लाके दीजिए ताकि उनके चेहरों पर मुस्कुराहट आए मगर बदकिस्मती यह है आज बेटा जवान होकर बेटी अपनी मां को कहती है कि पानी का गिलास दे दो अब बाप की तैयार नहीं है कितना है सुनिएगा एक शहबी रसूल ने नबी पाक अलीलाम की बारगा में अर्ज की या रसूल अल्लाह एक राह में ऐसे गर्म पत्थर थे अगर गोश्त का एक टुकड़ा उस पर डाला जाता तो कबाब हो जाता मैं अपनी मां को गर्दन पर सवार करके छीबन नाइन पॉइंट सिक्स किलोमीटर बनता बदलाइए कहते ऐसे पर तो ऐसे गर्म पत्थरों पर अपनी मां को कंधे पर सवार करके मैंने सफर किया है यार रसूल अल्लाह क्या मैं अपने, अपने मां के हकूक से फारिग हो गया सुनिए नबी पाक अलीस्म ने फरमाया आका फरमाते हैं तेरे पैदा होने के दर्द में जो जिस कदर झटके उठाए हैं शायद ये से एक झटके का बदला हो सके अल्लाह अकबर आज नौजवान कहता है मैंने माँ बाप का हक अदा कर दिया? अरे उनको घर तो दिला दिया मैं उनको महाना पैसे देता हूं मैंने अपने माँ बाप के लिए मुलाजिम रख दिया है अब और क्या करूं हम पैदा हुए थे तो हमारे लिए मुलाजिम रखा गया था मां ने आपको पता है गौर कीजिए अच्छा ये बातें उसको जल्दी समझ आती है जो खुद वालिद बन गया हो हम जब छोटे थे ना समझ नहीं आती थी जब खुद मां बाप बने तो समझ आई जब बच्चा पैदा होता है ना फौरन उसको दो खादिम चाहिए होते हैं अब समझिएगा अल्लाह की शान जैसे ही बच्चा पैदा होगा ना वो खा नहीं सकता वो अपना इस्तंजा नहीं कर सकता वो कपड़े नहीं पहन सकता उसको मालिश करने वाला भी कोई चाहिए उसकी वर्जिश करने वाला भी कोई चाहिए सर्दी में उसे गर्मी पहुंचाने वाला कोई चाहिए वक्त पर कपड़े वाला कोई चाहिए उसके रोने की आवाज को समझने वाला कोई चाहिए क्योंकि बोल तो नहीं सकता ना कि रोते हुए बताता है कि भूख लगी है प्यास लगी है दर्द हो रहा है और खादिम वो चाहिए जो 24 घंटे साथ रहे रात सोते वक्त भी साथ रहे साथ रहे बताओ तो सही हर बच्चे के लिए अच्छा फिर एक खादिम और चाहिए, एक फिजिकल खादिम चाहिए। एक पैसे थोड़ी क्यों ना हो जाकर इंजेक्शन लगाए जाकर डॉक्टर के पास ले जाए छोटी सी जान है जनाब वक्त इलाज नहीं होगा तो ये बच्चा फौरन दुनिया से चला जाएगा आप अल्लाह की शान देखे मैं पैदा हुआ मैं देखते मेरे रब ने दो अजीम खादिमों का इंतजाम फरमा दिया मेरी मां के दिल में ममता डाली मेरे वालिद के दिल में शफकत डाली वो मां जब मैं रोता था तो वो रोती थी जब मैं भूखा रोता वो दूध पिलाती थी जब कपड़े चाहिए तो वो कपड़े पिलाती हम बिस्तर पर माँ को बुरा नहीं लगता था यकीन करें दुनिया के किसी भी बड़े हॉस्पिटल वो मुंह चढ़ाता है वो, वो तकलीफ के साथ साफ करता है अरे बोलो किसको अच्छा लगता है मगर मैं माँ के कपड़ों पर भी गंदगी करता था तो माँ मुस्कुरा कर साफ करती थी अरे ऐसा क्या कौन कर सकता है ऐसा वो मालिश भी करती रही वो तेल भी लगाती रही मेरे बालों को सवारती रही अल्लाह एक छोटी सी जान के लिए ऐसी वालिद, वालिद अपनी जेब से वो चीजें लाकर देता खुद फ्रूट ना खाते हमें खिलाया डॉक्टर ने कहा सर्दी आ गई है बच्चे को अंडा खिलाओ गरीब माँ बाप ने अंडे खिलाए नहीं नहीं अब यकड़ी पिलाओ वो यकड़ी पिलाते रहे डॉक्टर कहता जरा ग्रम वो स्वेटर लाते रहे अब जरा बच्चा बड़ा हुआ साल का वक्त आया पहला साल गुजरा गरीब मां बाप भी थे तो वाले थे बच्चों के लिए तोहफे का इंतजाम किया थोड़ा सा बड़ा हुआ तो बाप ने उंगली पकड़कर चलना, चल पकड़ चलना सिखाया और जनाब कभी दुकान पर रुक जाता था बाजार में जाता था कहता अब ये खिलौना पसंद है अब ये वाले कब तो जूते लेने हैं अरे अल्लाह अकबर वालिद ये नहीं कहता था बेटा पैसे नहीं है वो कहता अच्छा दिला दूंगा कभी किसी से हो सकता कर्जा लिया हो कभी उसने अपने लिए कपड़े लेने का सोचा होगा सोचा होगा आज मैंने जूते लेने हैं अपने जूते का प्लान कैंसिल किया

कैसे इंतजाम किया होगा वो चीजें लाकर हमें दे दी मगर आज वो एहसान भूल गए आज वो बातें हम भूल गए आज बादा बादा हो जाते हैं। तो औलाद कहती है ये पैसे मेरे हैं ये मैंने कमाए हैं अब जी आपने छोड़ा क्या हमारे लिए आपने क्या किया है आपको दवाई टाइम पे मिल जाती है ना आपको बार बार कपड़े क्यों चाहिए आपको ज्यादा पैसे क्यों चाहिए अरे तुफ ऐसी औलाद पर मुझे बेलिबास छोड़कर मेरे बाप कह देते कि तेरे ये पैसे तो हमारे हैं तेरे नहीं है क्यों कपड़े दिलाए तुझे तो मैं तो बेलिबास रह जाता ना है मेरी दवाइयां टाइम पे ना मिलती मुझे खुराक टाइम पे ना मिलती मुझे एनर्जी वाली चीजें ना मिलती तो आज जिस कर करो फर और जिस शानो शौकत से मैं जिंदगी गुजार रहा हूं आप गुजार रहे हैं ये किसका एहसान है ये माँ बाप का एहसान है खुदा रहा कभी अपने माँ बाप का एहसान ना भूलना